दोस्तों, मैं डॉक्टर पवन योगी, शांति फिजियोथेरेपी एंड कैरोप्रैक्टिक क्लिनिक छिड़ावा। आज हम बात करने वाले हैं वर्टाइगो की। वर्टाइगो क्या होता है? कान के अंदर क्रिस्टल होते हैं जो अपनी बाउंड्री लाइन से बाहर आ जाते हैं। पेशेंट जो होता है जिसको ये तकलीफ होती है, उनको चक्कर आना, चलने फिरने में परेशानी, बैलेंस इश्यू, और जब भी बिस्तर से उठते हैं तो जैसे लगता है उठते ही चक्कर आ रहे हैं। पोजिशनल चक्कर हो सकते हैं या जी मचलाना, उल्टी करने का मन करना, ऐसे सिम्टम्स आते हैं। यदि ऐसी समस्या है आपको और आप दवाइयाँ खा कर थक चुके हैं, ट्रीटमेंट आपको अच्छा ट्रीटमेंट चाहिए, तो हमारे शांति फिजियोथेरेपी एंड कैरोप्रैक्टिक क्लिनिक में कैरोप्रैक्टिक असिस्टमेंट के द्वारा 4 से 5 सीटिंग में ऐसे ट्रीटमेंट का समाधान किया जाता है। तो आप आज ही स्लॉट बुक करें और अपना ट्रीटमेंट करवाएं। थैंक यू।